नमस्कार जय हिंद वंदे मातरम जिल इमिग्रेशन की इस यूट्यूब चैनल में मैं कल्पेश तलाव्या आप सबका फिर से एक बार स्वागत करता हूं आज के इस वीडियो में यूएसए विजिटर वीज़ा के रिगार्डिंग प्रोसेस क्या है अगर आप हमारी कंपनी के साथ रजिस्ट्रेशन करवाते हैं चाहे आप हमारे ऑफिस पे आके करवाएंगे या फिर हमारे यूट्यूब वीडियोज़ देख के गुजरात के बाहर के काफ़ी लोग हैं इंडिया के बाहर काफ़ी लोग हैं जो लोग हमसे एप्लीकेशन करवाना चाहते हैं तो उनके लिए ये स्पेशल वीडियो है कि पूरा प्रोसेस हम कैसे आपको सर्विसेज देते हैं अभी हमें डेली काफ़ी कॉल्स आते हैं यूएसए विजिटर वीज़ा के रिगार्डिंग एप्लीकेशन के रिगार्डिंग डीएस 160 के बारे में एम्बेसी फीस कैसे पे करना है अपॉइंटमेंट कैसे बुक करना है इंटरव्यू में आपको कैसे आंसर देने हैं ये सारे क्वेश्चन के आंसर काफ़ी लोग हमसे कॉल पे मांगते हैं आप समझ सकते हैं वैसे हम रोज के काफ़ी कॉल्स को पूरा एंटरटेन नहीं कर पाते हैं इसके हिसाब से हम ये वीडियो बना रहे हैं कि आप इस वीडियो को देख के हमारी पूरी प्रोसेस को समझ सके और हम आपको कैसे सर्विसेज देंगे ये भी हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं आप अहमदाबाद में रहते हैं तो हमारी ऑफिस पे आके भी आप रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं और अगर आप आउट ऑफ अहमदाबाद है गुजरात के बाहर से है तो आपको हमारी कंसल्टेंसी चार्ज ऑनलाइन पे करनी होगी तो हम दोनों चीज़ आप हमारी ऑफिस पे आकर रजिस्ट्रेशन करवाते हैं या फिर ऑनलाइन करवाते हैं दोनों की डिटेल्स हम आपको बताएंगे। आफ्टर रजिस्ट्रेशन हम आपको एक पर्सन प्रोवाइड करेंगे जो ट्रेन पर्सन होगा जो आपसे आपके पासपोर्ट के फर्स्ट पेज लास्ट पेज ईमेल एड्रेस और फोन नंबर आपको उनको प्रोवाइड करने होंगे उसके बेस पे आपको डी एस यानी सी जो है वन डॉलर कैसे पे करना है उसकी पूरी इंफॉर्मेशन देगा सी की कॉपी कैसे निकालनी है वो कॉपी निकाल के आपको वाट्सअप कर देंगे या फिर आप चाहे तो ईमेल भी कर देंगे ज़्यादातर स्टूडेंट्स अमेरिका रहते हैं उनके पेरेंट्स को ये सब प्रोसेस का ज़्यादा आइडिया नहीं होता है तो हम क्या करेंगे डी एस का जो पेमेंट है यानी एक डॉलर कैसे भरना है बैंक में जाके तो उसका भी हम पी बनाते हैं और वो पी हम आपको भेजते हैं तो आपको स्लीप कैसे बढ़नी है वहाँ तक की इन्फॉर्मेशन हम उसमें देते हैं तो आप इससे समझ सकते हैं कि हम सभी चीज़ की बारीकी से ध्यान देते हैं और आपकी एप्लीकेशन कंप्लीट होने में हैंड होल्डिंग सपोर्ट देते हैं अभी आपका डी एस वन सिक्सटी का जो पेमेंट करना है यानी सी जी आई का पेमेंट करना है उसकी रिसिप्ट कंप्लीट करके उसके बाद वो रिसिप्ट आप तक प्रोवाइड की जाएगी आप हमने जैसे आपको बताया ऐसा बैंक में जाके आप पेमेंट करेंगे और उसके कुछ समय बाद वह फीस आपको ऑनलाइन शो होगी यानी ज्यादातर अभी एक्सिस बैंक में वीजा फी पे करते हैं और उसके बाद 24 से 48 एट आवर्स के अंदर सी की फीस ऑनलाइन एक्टिव होती है और उसके बाद ही आप इंटरव्यू और बायोमेट्रिक को एक्टिव कर सकते हैं अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं अभी उसके बाद आई बार डी फॉर्म कैसे भरना है उसमें क्या क्या डिटेल्स भरेंगे तो आफ्टर रजिस्ट्रेशन जो पर्सन से हमारी कंपनी से आपकी बात होती है वो पर्सन आपको एक हमारा कंपनी का बनाया हुआ फॉर्म भेजेंगे उस फॉर्म को आप मोबाइल से भी भर सकते हैं या फिर आप उसकी प्रिंट लेके उसमें आपकी नॉर्मल डिटेल्स होंगी जो आप फिल करके हमें व्हाट्सअप या ईमेल से रिटर्न करेंगे जिस मोड़ से आपने उस ऑफिसर से बात किया होगा उस मोड़ से ही हमें काम करना है अगर आपने व्हाट्सअप किया है तो व्हाट्सअप ही करेंगे और ई मेल कन्वर्जेशन कर रहे हैं तो ईमेल ही कन्वर्जेशन में रहेंगे अभी हमने जो आपको डीएसटी का जो रफ फॉर्म दिया है वो आप हमें भरके दे देंगे उसके बेस पे हमारे ट्रेन काउंसिलर्स आपके डी एस वन सिक्सटी फॉर्म को कंप्लीट करेंगे उसको सबमिट करने से पहले आपको एक रिव्यू फॉर्म भेजा जाएगा डी एस वन सिक्सटी का रिव्यू फॉर्म जो वेबसाइट से ही लेंगे वो आपको मिल जाएगा वो आपको चेक करना है देखना है कहीं उसमें आपका फोन नंबर नाम एड्रेस कुछ गलत है नहीं वो देखना है हमारे ऑफिसर्स उसके बाद आपकी क्या हेल्प करेंगे अगर आप बिज़नेस करते हैं आप जॉब करते हैं तो आपका बिजनेस क्या है जॉब क्या है उसकी पूरी डिटेल्स ऑफिसर को उस फॉर्म में देंगे ताकि जब भी आप इंटरव्यू में जाएंगे तो आपको उसके हिसाब से ही क्वेश्चन किए जाएंगे और आपको उसके रिलेटेड आंसर भी देने रहेंगे आपकी प्रोफाइल को आप कैसे शो कर सकते हैं वो भी हमारी टीम आपकी हेल्प करेंगी अगर आप हस्बैंड वाइफ दोनों एप्लीकेशन कर रहे हैं तो दोनों की एप्लीकेशन के अलग अलग फॉर्म भरने होंगे आप चार लोग एप्लीकेशन कर रहे हैं तो चार लोग के अलग अलग फॉर्म्स आपको हमें भर के आपकी बेसिक डिटेल्स देनी होगी उसके बाद हमारे ऑफिसर्स डिस्मसिटी को कंप्लीट करेंगे और उसका फाइनल फॉर्म है उसका पी आपको भेज देंगे कभी कभी सिस्टम एरर की वजह से अगर वो पी नहीं निकल सकते तो उसकी सेकेंड प्रिंट हम कहीं से नहीं ले पाते और वो प्रिंट को आप इमिग्रेशन के टाइम यानी कि जब आप वीज़ा इंटरव्यू के लिए जाते हैं उस टाइम आपको लेके नहीं जाना है उसके अंदर मेंशन रहता है कि आपको ये पेज ये डॉक्यूमेंट्स इन इं, इंटरव्यू के दौरान आपको नहीं लेके जाना है वह आपके रेफरेंस के बारे में है कि आपने एप्लीकेशन फॉर्म में क्या क्या रखा अभी आइए हम बात करते हैं बायोमेट्रिक के बारे में आपकी फीस एक्टिव होने के बाद पहले आपको बायोमेट्रिक की अपॉइंटमेंट करने को मिलेगी और उसके बाद ही आपकी इंटरव्यू की डेट स्केड्यूल की जाएगी बायोमेट्रिक में यह ध्यान रखना है कि आपके फिंगर जैसे अभी उत्तरायण है गुजरात में काफ़ी अच्छा फेस्टिवल है तो ये ध्यान रखना है कि आपकी फिंगर दूरी से कट ना हो लेडीज है तो सब्जी काटने वक्त यहाँ पे कुछ छुरी न लगे उसका ध्यान रखना है अभी शादियों का माहौल भी है शादी में मेहंदी लगाने का रिवाज रहता है तो मेहंदी न लगाए वो ध्यान रखना अगर ऐसे आपने कुछ गलती की तो आपकी बायोमेट्रिक नहीं होगी तो मुश्किल से मिली हुई डेट आपकी

अमेरिका क्यों जाना है ज्यादातर एक पर्सन ये जवाब देगा घूमने के लिए उसको वीजा मिल रहा है दूसरे ने सेम आंसर दिया तो उसको वीजा नहीं मिल रहा है ऐसे काफी ऑप्शन हमने देखे हुए थे तो आपको किस हिसाब से उसको आंसर देना है आपकी बॉडी लैंग्वेज क्या होनी चाहिए ये सारी डिटेल्स हम आपको बताएंगे जब भी आप इंटरव्यू के लिए जाते हैं तब आपको कोई फाइनेंशियल डॉक्यूमेंट्स नहीं रखने होते हैं ज़्यादातर काफ़ी कंसल्टेंट ऐसा बोलते हैं कि आपको दस लाख बीस लाख तीस लाख का बैंक बैलेंस सर्टी हाथ में रखना होगा अगर आपके पास वो नहीं है तो वो लोग कुछ चार्जेस लेते हैं और उसके बेस पे आपको सर्टिफिकेट प्रोवाइड करते हैं पर आपको उसके पैसे नहीं देने होंगे ऐसे कोई डॉक्यूमेंट्स इमिग्रेशन ऑफिसर ने आज तक यानी वीज़ा ऑफिसर ने आज तक नहीं मांगे हुए हैं तो ये ध्यान रखना है आप अहमदाबाद से एप्लीकेशन कर रहे हैं तो आप हमारे ऑफिस पे आके इंटरव्यू का प्रिपरेशन कर सकते हैं और काफ़ी लोग जो है हमारे जो गुजरात बाहर से है इंडिया बाहर से है जो हमारे से सर्विसेज ले रहे हैं तो उनको हम वीडियो कॉलिंग एप्लीकेशन से जूम या मोबाइल से भी इंटरव्यू का प्रिपरेशन करवाएंगे कैसे कपड़े पहनने हैं कैसे बात करनी है वो सारी डिटेल्स हम उनसे बार बार करवाएंगे हमारे पास काफ़ी वीज़ा काउंसिलर है हम एक ही पर्सन का अलग अलग लोगों के साथ इंटरव्यू करवाएंगे जिससे आपको हेजिटेशन ना हो कि जैसे कोई काफी लोग ऐसे होते कि अनजान लोगों के साथ बात नहीं कर सकते तो ऐसे होने से वो खुल सकते हैं जैसे मैंने बताया वैसे कुछ टिप्स ही हम दे रहे हैं बाकी की आगे काफ़ी प्रोसेस है जो हमारी टीम आपको देने वाली है और आपकी हेल्प करने वाली है यूएसए में जाने वाले दो किस्म के लोग रहते हैं एक तो वहां पे कोई फैमिली है फ्रेंड्स हैं या तो फिर घूमने के लिए जाना है घूमने के लिए जाना है तो आपको कुछ होटल्स बुकिंग करवाने होंगे जो आपको एप्लीकेशन में मेंशन करने होंगे और अगर आपके कोई रिलेटिव्स वहां पर रहते हैं तो उनसे कुछ डिटेल्स लेनी होगी ज़्यादातर हम रजिस्टर्ड क्लाइंट को ये एडवाइस देते हैं कि आपके जो भी रिलेटिव्स हैं उनको आपको जो सर्विस प्रोवाइडर दिया गया है जो काउंसिलर दिया गया है उसका नंबर उसको दे दीजिए और जो यूएसए में रिलेटिवस हैं उनका नंबर हमें दे दीजिए तो उनसे जो भी डॉक्यूमेंट्स लेने हैं जो भी इंफॉर्मेशन चाहिए वो हमारी टीम डायरेक्टली उनको कॉन्टेक्ट करके वो डिटेल्स हम ले लेंगे और हम उनसे ये डायरेक्ट इन्फॉर्मेशन लेते हैं तो आपका डी एस फॉर्म भरने में एकदम ईजी रहेगा ज़्यादातर स्टूडेंट वहां पे रहते हैं पेरेंट्स यहाँ पे रहते हैं पेरेंट्स को इतना पता नहीं चलता है हम पेरेंट्स को बताएंगे पेरेंट्स स्टूडेंट को बताएंगे वो इन्फॉर्मेशन लेंगे वो फिर पेरेंट्स को देंगे पेरेंट्स हमको देंगे तो एक काफ़ी टाइम गेन प्रोसेस है तो हम इस प्रोसेस को एकदम स्मूथ करते हैं हम क्या करते हैं उनसे ही सारा डेटा ले लेते हैं हमें जो भी एविडेंस चाहिए हम उनसे मंगवा लेंगे तो डी एस में और भी क्वेश्चन रहेंगे वो आपको रजिस्ट्रेशन के बाद टाइम टू टाइम हम बताते रहेंगे लास्ट में आपको इंटरव्यू के वक्त क्या क्या डॉक्यूमेंट साथ में लेके जाना है वो सारी चीज हम आपको कंप्लीट करके देंगे आपके सारे डॉक्यूमेंट कैसे सेट करने हैं वो सारा डिटेल्स हम आपको कंप्लीट अगर आप ऑफिस पे आते हैं तो करवा के देंगे और आप गुजरात बाहर से है अहमदाबाद बाहर से है तो हम आपको वो सर्विस भी प्रोवाइड कर सकते हैं आप हमारे यूट्यूब चैनल पे भी काफ़ी चीज़ देख सकते हैं वीज़ा के रिलेटेड वीडियोस भी देख सकते हैं काफ़ी टेस्टी भी देख सकते हैं हमारे यूट्यूब चैनल के साथ साथ हमारी वेबसाइट्स भी है इंस्टाग्राम में भी आप चेक कर सकते हैं अगर गुजरात बाहर के हैं काफ़ी ऐसे भी बनता है इमिग्रेशन में अभी काफ़ी फ्रॉड होते हैं कि कुछ पैसे लेके काफ़ी कॉल्स भी नहीं उठाते तो आप हमारे ऑफ़िस पे विज़िट नहीं कर सकते तो आपका कोई भी फ्रेंड्स अहमदाबाद गुजरात में है तो उसको भेज सकते हैं और ऑफ़िस पे एक दफ़े आपके फ्रेंड्स या रिलेटिवस को डेफिनेटली विजिट करवाएं ताकि आपको पता चलेगा कि हमारी सर्विसेज क्या रहती है हम किस हिसाब से प्रोसेस करते हैं तो ये थी यूएसए वीज़ा के लिए पूरी इंफॉर्मेशन तो ये हम आशा करते हैं कि आप हमें कॉल करने से पहले इस वीडियो को एक बार जरूर से देख लें क्योंकि काफ़ी कॉल्स आने के कारण हम सबको इतना टाइम नहीं दे सकते फ़ोन पे आंसर नहीं दे सकते इसीलिए हमने इस स्पेशली वीडियो बताया है कि जिसे आपको अगर हमारे साथ एप्लीकेशन करवानी है हमारे साथ जुड़ना है तो हमारी प्रोसेस के बारे में आपको ये पूरी जानकारी रहेगी अगर आपको ऐसा लगता है कि अभी आपको रजिस्ट्रेशन करवाना है तो आप हमारे दिए गए नंबर पर कॉल करके बात कर सकते हैं तो ये थी यू एस ए विज़िटर वीज़ा के रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन आप इस यूट्यूब चैनल पर नए हैं हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को बेल आइकॉन दबाइए लाइक कीजिए और आपके कोई रिलेटिव जो यू एस ए विजिटर वीज़ा के लिए एप्लीकेशन करवाना चाहते हैं उसको ये वीडियो भेजिएगा तो उसको पता चलेगा कि अप्लीकेशन क्या होती है यूएसए विजिटर वीज़ा की एप्लीकेशन में आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिए कैसे प्रोसेस रहेगी और हमारे साथ एप्लीकेशन करवाते हैं तो आपको कैसी सर्विसेज मिलेगी ये सारी चीज़ आज हम जैसलमेर में आए हैं और हमारे पास काफ़ी टाइम है तो वीडियो बनाकर आप तक भेज सकते हैं इसीलिए हमने ये वीडियो बनाया और आप तक ये वीडियो पहुंच गया है अभी तो ऐसे ही इंफॉर्मेशन वाले वीडियोस देखने के लिए इस चैनल पर बने रहिए थैंक यू जय हिंद वंदे मातरम भारत माता की जय Padharo mare